Today, we will discuss point number 9.7, isomerism in coordinate compound. This phenomenon, isomerism, it is very common in coordinate compound. Isomers are the compound that have same chemical formula but different arrangement of atom in the space, and due to different arrangement of atom in the space they have different physical and chemical property. This phenomenon is called as isomerism. Now, there are two types of isomerism in coordinate compound. Number one is stereoisomerism. दो प्रकार का isomerism रहता है. एक रहता है stereoisomerism और दूसरा रहता है structural isomerism. These are the two main type of isomerism which are observed in coordinate compound. Now, structural isomer, stereoisomer, they are of two types. Number A is geometric isomers. Geometric isomer are also called as distereoisomer. And number two is optical isomer. Optical isomers, they are also called as enantiomers. Structural isomer, there are four types. Linkage isomerism, B, ionization isomerism, C, coordination isomerism, and fourth, solvated isomerism. Solvated isomerism is also called as hydrated isomerism. देखो, coordinate जो compound है, उसके अंदर में ये दो प्रकार का isomerism रहता है. पहला कौन सा है? Stereoisomerism है ना? और दूसरा structural isomerism. ये stereoisomer में दो प्रकार है, geometric isomer, optical isomer. और structural isomer जो है उसके अंदर में ये चार प्रकार है. These are four type of structural isomerism. So first we shall discuss stereoisomerism. Stereoisomerism की चर्चा करेंगे. तो stereoisomerism में क्या होता है? They have same chemical formula, same chemical bond, but different arrangement of atom in the space. उसको बोलते हैं different spatial arrangement. अब वो stereoisomer जो है, उसमें दो प्रकार हैं. कौन-कौन से दो प्रकार हैं? एक है geometric, दूसरा है optical. तो जो geometric isomer है, इसकी चर्चा हम चालू करते हैं. Geometric isomer की. तो geometric isomerism जो है, ये सिर्फ heteroelliptic complex में possible है. Heteroelliptic complex आपको मालूम है? कहाँ बताया था? Heteroelliptic complex के बारे में बताया था lecture number 4 में. वहाँ पर आपने देख लेना. जो complexes है on the basis of ligand, they are classified into two types, homoelliptic and heteroelliptic. तो आपको याद हो तो ठीक है, नहीं तो आप lecture number 4 पे जाना. तो geometric isomerism, it is possible only in heteroelliptic complexes due to different geometric arrangement of ligand.
It is not possible in homolytic complexes. अब जो कॉम्प्लेक्स रहते हैं उसमें क्या रहता है, कोऑर्डिनेशन नंबर जो रहता है, पिछले लेक्चर में बताया था, इट रेंजेस फ्रॉम 2 to 10. कोऑर्डिनेशन नंबर जो है ना वो 2 से लेकर 10 तक रह सकता है. अब मोस्ट कॉमन कोऑर्डिनेशन नंबर कौन सा है, देखो आपको याद है, 4 और 6. और मैंने ये भी आपको बताया था कि ये दोनों के बारे में ही हमारा जो डिस्कशन है इस पूरे टॉपिक में, अवर डिस्कशन इज रिस्ट्रिक्टेड टू दोज कोऑर्डिनेट कंपाउंड हैविंग कोऑर्डिनेशन नंबर 4 एंड 6. अब कोऑर्डिनेशन नंबर 4 रहा, देन 2 टाइप ऑफ ज्योमेट्री आर पॉसिबल. याद है कौन सी, स्क्वायर प्लेनर है ना, और दूसरा कौन सा है, टेट्राहेड्रन. 2 ज्योमेट्री पॉसिबल है, टेट्राहेड्रन. और यदि कोऑर्डिनेशन नंबर 6 रहा तो जो कोऑर्डिनेट कंपाउंड रहते हैं उसका ज्योमेट्री कौन सा रहता है, याद है, ऑक्टाहेड्रन. तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स कोऑर्डिनेशन नंबर 4, फिर हम चर्चा करेंगे टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स के बारे में. पहला स्क्वायर प्लेनर. तो स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स में हम ऐसा कंपाउंड लेते हैं Ma2B2. Ma2B2 ए एंड बी आर मोनोडेंटेड लिगैंड. ये दोनों मोनोडेंटेड लिगैंड है, राइट. जैसा इसका उदाहरण लेंगे PT NH3 2 Cl2, ऐसा कंपाउंड है. अब इसमें ना एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बता के रखता हूं जो बहुत कम लोगों को मालूम देती है, देखो, और बहुत लोगों को कंफ्यूजन रहता है, ये बात ध्यान रखना, ये निश्चित बहुत काम की बात है. स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स है ऐसा है, यहां मेटल है, प्लेटिनियम लिखो या यम लिख दो, जो भी आपको लिखना है, समझ लो यहां मेटल है और ये 4 पोजीशन है. हाँ, तो इसमें ना ये जो पोजीशन है इसको बोलते हैं पोजीशन नंबर 1, ये वाला है, समझ लो, दिस इज 2 दिस इज 3 दिस इज 4. तो सीज ऑफ ट्रांस आइसोमर रहते हैं. अब सीज कौन रहेगा, 1 2 ये पोजीशन पर रहा तो सीज, 2 3 तो भी सीज, 3 4 और 1 4. और ट्रांस कब रहेंगे मालूम है, ट्रांस है ना अपोजिट, सीज है ना एडजेसेंट, अपोजिट कौन सी है, 1 3 और 1 3 और 2 4, जो हो गया ट्रांस. अब देखो इसका पहला ही दिखाता हूं आपको, इसका सीज और ट्रांस फॉर्म, देखो सीज और ट्रांस फॉर्म, यह प्लैटिनम है. अब आप सीज फॉर्म बनाना है कहीं पर भी लगा, समझ लो आपने 2 Cl यहां लगा दिए और 2 अमोनिया ग्रुप यहां लगा दिए, जो हो गया सीज. देखो पोजीशन नंबर 1 2 2 3 1 4 3 4 कहीं पर भी लगाओ वो सीज होता है. और ट्रांस निकालना होगा, अब ये हो गया सीज, ट्रांस कैसे निकाले, ट्रांस के लिए क्या करना पड़ेगा, देखो ट्रांसफॉर्म, ये प्लैटिनम है, सीएल सीएल, देखो ये अपोजिट साइड में हो गया ट्रांस. अब एग्जाम में क्वेश्चन आता है, क्या क्वेश्चन है, क्वेश्चन ध्यान रखना, ड्रॉ सीज एंड ट्रांस आइसोमर ऑफ PT NH3 2 Cl2. आपका आंसर सीज एंड ट्रांस आइसोमर ऑफ, देखो ये दो स्ट्रक्चर लिखा देते हैं. तो किताब में क्या रहता है, यहां लिखा रहा है ना, तो विद्यार्थियों को लगता है यहां निकाला तो सीज, तो ऐसा आपके मन में ना रहे इसलिए ये बात बता रखी है. ये ध्यान में रखना, सीज है आप 1 2 पे निकालो, 2 3 पे निकालो, 3 4 या 1 4, ये सब इंटरेस्टेड है. 1 2 2 3 पे भी निकालना चलता है, ऊपर नीचे तो भी चलता है. और ट्रांसमिशन देखो अपोजिट, ध्यान में रहेगा. आप जाता हूं अगले पॉइंट पे,
तो अगला जो पॉइंट है वो पॉइंट है कि आपको एक होमवर्क देता हूं, समझ लो ऐसा कंपाउंड है, ये कंपाउंड है, आप इसका सीज और ट्रांस ये आपको निकालना है। तो आपके लिए होमवर्क क्या है, ड्रॉ सीज एंड ट्रांस आइसोमर ऑफ दिस कंपाउंड, वो आप निकाल दो, ठीक है। नेक्स्ट, ये कंपाउंड हो गया, अब मैं नेक्स्ट कंपाउंड पे जाता हूं। नेक्स्ट कंपाउंड है यम ए टू बी सी, तो बताओ इसका मतलब क्या हुआ, यम ए टू बी सी का इसका मतलब हुआ ये है मोनोडेंटेड लिगैंड, दो लिगैंड एक जैसे है और बी है फिर सी है, यानी ये अलग है ये अलग है, समझ लो ऐसा एग्जाम्पल है, पी टी एन एस टी टू डी आर सी एल, ऐसा कंपाउंड है। अब इसका सीज आपको निकालना है और ट्रांस निकालना है, कैसे निकालूंगी सीज, हाँ जब वैसा बताया था आपको कौन से पोजीशन पर लगाना है, तो सीज निकलेंगे, हाँ ऐसा किया देखो दिस इज सीज। अब इसका ट्रांस ट्रांसफॉर्म इसका सीज फॉर्म, हाँ सीज यानी एडजस्ट और ट्रांसफॉर्म, देखो ट्रांसफॉर्म आप क्या रहेगा, ट्रांसफॉर्म में द टू अमोनिया ग्रुप शुड बी ऑन द अपोजिट साइड, ये अपोजिट होगा, दिस इज ट्रांस, आई बात समझ में। अब आपकी किताब पे जाओ, क्वेश्चन नंबर सिक्स, चाहे तो एक मिनट के लिए वीडियो पॉज कर लो और वहां पर ऐसा कंपाउंड लिखा रहे, देखो ऐसा कंपाउंड लिखा रहे, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आपको जाना है, पेज नंबर 208 आपके लिए, ड्रॉ सीज एंड ट्रांस आइसोमर ऑफ ये कंपाउंड का निकालना, वो आप निकाल सकते हो। फिर आगे देखो ऐसा कंपाउंड है ना, यम ए फोर, ए फोर है चारों लिगेंड सेम है तो ये हो गया होमोलिप्टिक कॉम्प्लेक्स, या तीन सेम है यम ए थ्री बी, या ऐसा लिखो यम ए बी थ्री, तो ये तो हो गया होमोलिप्टिक, चारों लिगैंड सेम, तो ऐसे चारों लिगैंड सेम है या तीन लिगैंड सेम है तो वो लोग है ना ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स मीन्स हैविंग कोऑर्डिनेशन नंबर फोर, दे डू नॉट शो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, कारण डू नॉट शो स्पेशियल अरेंजमेंट ऑफ लिगैंड, द स्पेशियल अरेंजमेंट ऑफ लिगैंड आर इक्विवेलेंट, यानी क्या हुआ मतलब क्या हुआ, देखो यदि ऐसा रहा स्पेशियल अरेंजमेंट ऑफ लिगैंड आर इक्विवेलेंट, यहां मेटल है, अब यहां पर आपने ये ए लगाया हम, तो कैसे पहचाने सीज की ट्रांस, चालू सीम है कैसा भी करो सीज ट्रांस बन नहीं सकता, और इसलिए बोला कि दिस कंपाउंड डू नॉट शो ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म बिकॉज स्पेशियल अरेंजमेंट ऑफ लिगैंड आर इक्विवेलेंट। अब ये तो हो गया स्क्वायर प्लेनर, अब इसके बाद है टेट्राहेड्रल, स्क्वायर कोऑर्डिनेशन नंबर फोर रहा तो दो प्रकार की ज्योमेट्री रहती है, स्क्वायर प्लेनर उसकी हमने चर्चा कर ली, अब चार कोऑर्डिनेशन नंबर रहा वन मोर ज्योमेट्री इज पॉसिबल टेट्राहेड्रल, तो टेट्राहेड्रल में क्या होता है मेटल ऐसा रहेगा एंड फोर लिगैंड आर इक्विडिस्टेंट, ये चार लिगैंड है दे आर इक्विडिस्टेंट हैविंग सेम बॉन्ड एंगल ऑफ 109.5 डिग्री एंड देयरफॉर कंपाउंड हैविंग टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री डू नॉट शो ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री रहा तो ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म ऑब्जर्व नहीं होगा बिकॉज फोर लिगैंड आर एट इक्वल डिस्टेंस, हाँ समान अंतर पे है, हैविंग सेम एंगल ऑफ 109.5 डिग्री। अब ये हो गया कोऑर्डिनेशन नंबर फोर के बारे में, अब कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स, तो जब कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स रहता है तो मैंने आपको बताया तब ज्योमेट्री कैसे रहती है, ज्योमेट्री रहती है टेट्राहेड्रल ऑक्टाहेड्रल, और ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री रहेगी तो पहला कंपाउंड लेते हैं यम ए फोर बी टू,
ए एंड बी वो हो गए मोनोडेंटेड लिगेंड, उसका एग्जांपल है सीओ NH3 4 Cl2+ ऐसा एग्जांपल है। छह लिगेंड चार ही और दो ये हो गए ऑक्टाहेड्रल। अब छह लिगेंड है ऑक्टाहेड्रल में क्या रहेगा, एक और महत्वपूर्ण पॉइंट आप सुन के रख लो। देखो ऐसा ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री ऐसा है, यहां मेटल है, आप बता सकते क्या ये पोजीशन नंबर 1 2 3 ये 6 है ना, और ये है 4 5, तो इसमें बता वाला ट्रांस कौन रहेगा। अब ऐसे ही सोच लो आप, देखो ये भी बात बहुत विद्यार्थियों को मालूम नहीं रहती है, तो आपको बता सकता हूं। ट्रांस ध्यान में रखो 1 एंड 6 ये ट्रांस है, और ये जो पॉइंट है ना ये ज्यादा और भी महत्वपूर्ण हो जाता है सीटी एग्जाम के लिए या नीट एग्जाम के लिए, उसके लिए ख्याल में रखो। यानी आपका बेसिक जो है वो एकदम अच्छा चाहिए, तब आपको नीट या सीटी में क्या होता है ऐसा थोड़ा कंफ्यूजन करने वाले क्वेश्चन रहते हैं, तो अपना जो बेसिक है वो बहुत अच्छा होना चाहिए ना। ट्रांस 1 6, फिर अपोजिट कौन है 2 4 इनको, फिर कौन है 3 5, ये होगा ट्रांस। बाकी सारे सिक्स पार्टी मत चलो, ट्रांस कर लो 1 6 2 4 3 5 बाकी सारे सिक्स ध्यान में लगेगा। अब ये निकालता हूं, देखो ये कंपाउंड है, अब ये कंपाउंड है इसका सिक्स फॉर्म निकालना है, तो सिक्स फॉर्म कैसे निकले देखो, ये हो गया सिक्स, ये सिक्स, आप बता सकते इसका ट्रांस कैसा निकलेगा। देखो ऐसा ब्रैकेट और पॉजिटिव चार्ज है, आप बताओ इसका ट्रांस। आप 2 मिनट ऐसा करो वीडियो पास कर दो और निकालने की कोशिश करो, मैं निकाल के देखो कि कैसा बनेगा। और इसका यहां पर सुनो, देखो ट्रांस, ये ट्रांस अब क्या हुआ कि सीएल जो है वो सीएल इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, देखो 1 और 6 पोजीशन पे। एग्जाम का क्वेश्चन क्या है, ड्रॉ सीज एंड ट्रांस आइसोमर ऑफ दिस कंपाउंड, ये कंपाउंड के सीज ऑफ ट्रांस आइसोमर आपको निकालना है। अब आप जाओ पेज नंबर 199, ट्राई दिस में ऐसा कंपाउंड है, देखो इस प्रकार का कंपाउंड है CO NH3 2 Cl4 माइनस, ऐसा कंपाउंड है CO Fe। अब इसका सीज और ट्रांसफॉर्म आपको निकालना है NH3 2 Cl4 2 और 4 6 में। अब इसका सीज और ट्रांसफॉर्म आपको निकालना है, पेज नंबर 199 ट्राई दिस, ये आपके लिए होमवर्क। और उसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर 6 का भी पेज नंबर 208, ये कंपाउंड है, इसका नाम मालूम है क्या, रुथेनियम एटॉमिक नंबर इज 44, ये जो कंपाउंड है ना डी ब्रोक एलिमेंट है। अब इसके सीज ऑफ ट्रांस निकालना है, ये भी आपके लिए होमवर्क, ठीक है। नेक्स्ट कंपाउंड है MA4BC, तो A4 यानी चार लिगेंड एक जैसे मोनोडेंटेड है, और बी और सी ये भी लिगेंड जो है ये मोनोडेंटेड लिगेंड है, इसका एग्जांपल लेते हैं पीटी NH3 4 BrCl। अब आप बताओ इसका जो सीज और ट्रांसफॉर्म है वो आप बना सकते हो क्या, आप बना के देखो, आपको बताया सीज फॉर्म कैसा निकालना है, आप भी निकालो और 2 मिनट के लिए वीडियो को पॉज कर दो। देखो ये सेंट्रल मेटल आएगा बीच में है, अब क्या करना है, देखो ये BrCl और ये 4 NH2 ग्रुप ऐसे लगा दो, बॉन्ड नाइट्रोजन के साथ दिखाना है, और यहाँ पे 2 पॉजिटिव चार्जेस। बाद में जो हो गया सीज, ट्रांसफॉर्म कैसे बना, तो ट्रांसफॉर्म आप बना सकते क्या, वीडियो को पॉज कर दो, आप पहले बना के देखो फिर वीडियो फिर से चालू कर दो,
Br यहाँ, Cl यहाँ, और 4 अमोनियम। तो आपका एग्जाम का क्वेश्चन क्या रहेगा? आपका क्वेश्चन रहने वाला है, draw cis and trans isomer of ये कंपाउंड रहेगा। ये या इस प्रकार का कुछ दूसरा, तो cis और trans फॉर्म आप निकाल सकते हो। नेक्स्ट कंपाउंड है, नेक्स्ट यम Al2B2 देखो ऐसा कंपाउंड है Al2 यानी Al2 यानी क्या मालूम है Aa ऐसा लिखा ना इसका मतलब होता है सिमेट्रिकल सिमेट्रिकल बाइडेंटल लिगैंड तो आपको सिमेट्रिकल बाइडेंटल लिगैंड याद आ रहा है नहीं तो आप क्या करना जो हमने लेक्चर नंबर 2 लिया था उसको देख लेना तो जैसे इसके एग्जांपल लेना ईएन है ईएन है इथिलीन डायमंड देखो इसके अंदर है जो दोनों अटैच होने वाले हैं वो है नाइट्रोजन डोनर एटम आज नाइट्रोजन इसको बोलते हैं इथिलीन डायमंड शॉर्ट में लिखते हैं ईएन और दूसरा एग्जांपल था ऑक्सीलेटो C2O4 2- इसके अंदर जो दोनों ऑक्सीजन है दो ऑक्सीजन वो डोनर एटम रहते हैं अब ये तो सिमेट्रिकल बाइडेंटल लिगैंड है क्योंकि यहां दोनों नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं अब देखिए आपके लिए क्वेश्चन बचा के रखता हूं चाहे आप नीट के एग्जाम दो या और कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दो आप एक क्वेश्चन ध्यान में रखो ये आपको ढूंढना है दीज आर सिमेट्रिकल बाइडेंटल लिगैंड आप कोई ऐसा एग्जांपल बता सकते क्या अनसिमेट्रिकल बाइडेंटल लिगैंड ऐसा कोई एग्जांपल वो आपके लिए अब इसका एग्जांपल लेते हैं सिमेट्रिकल बाइडेंटल लिगैंड का कि समझ लो आपके पास में ऐसा कंपाउंड है COCl2 En2 तो En2 का नाम क्या है En2 का नाम है इथिलीन डायमीन अब इसका कैसे निकाले सीज और ट्रांस देखो हां सीज और ट्रांस यहां पर कोबाल्ट ये इथिलीन डायमीन ये ईएन लिखा है इथिलीन डायमीन ना और यहां पे लिखो ये हो गया सीज फॉर्म और ट्रांसफॉर्म कैसा रहेगा ट्रांसफॉर्म लिखो यहां कोबाल्ट ये ट्रांसफॉर्म सीएल सीएल और इथिलीन डायमीन है ना यहां पर ईएन लिखा है ना इथिलीन डायमीन ऐसा होता है ना इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज तो इसके ऊपर क्या क्वेश्चन आ सकता है ड्रॉ सीज एंड ट्रांस आइसोमर ऑफ सीओ सीएल टू ईएन टू ऐसा आएगा अब आप क्वेश्चन नंबर 6 देखो पेज नंबर 208 कंपाउंड है सीआर ईएन टू बीआर टू ऐसा कंपाउंड है सीआर En2 Bi2 plus ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है हां Cr यानी क्रोमियम अब इसके बाद में तो आप 2 मिनट विचार करो कि इसका स्ट्रक्चर कैसे निकल सकता है अब इसके बाद में जो हम कंपाउंड लेंगे वो कंपाउंड लेंगे यम Aa2 Aa2 Bc यानी क्या हुआ दो जो लिगैंड है वो तो सिमेट्रिकल बाइडेंटल लिगैंड है और दो जो है मोनोडेंटेड वो अलग है जैसे आपने ऐसा कंपाउंड लिया Pn3 En2 BrCl+ देखो ये तो दो लिगैंड है ये दो लिगैंड अलग हुए ये अलग है ब्रोमीन Cl 2+ कैसा लिख लेगा देखो सीस फॉर्म यहां प्लैटिनम यहां इथिलीन डायमीन ये इथिलीन डायमीन Cl Br 2 प्लस दिस इज फॉर्म और ट्रांसफॉर्म ट्रांसफॉर्म ऐसा निकालो ट्रांसफॉर्म विल बी लाइक दिस यहां पर Cl यहां En ये Cl Br 2 प्लस ये हो गया
MAA2BC राइट इस प्रकार का कंपाउंड और अब आप ऐसा कंपाउंड निकालो एक कंपाउंड में आपको एडिशनल बता के रखता हूं कि समझ लीजिए अब तक हमने इथिलीन डायमीन के एग्जांपल लिए ऐसा कंपाउंड है Cr H2O2 OX2 OX है देखो OX यानी ऑक्सैलेटो अब ये कैसे निकालना देखो उसका C जन ट्रांसफॉर्म एक ऑक्सैलेटो का एग्जांपल ले लेता हूं यहां क्रोमियम देखो ऐसा निकालना OX OX है ना ऑक्सैलेटो हो गया और यहां निकालो वाटर तो ये कौन सा फॉर्म है CH2 ये है CH माइनस चार्ज इसका ट्रांसफॉर्म कैसा रहेगा इसका ट्रांसफॉर्म रहेगा इस प्रकार से देखो यहां पर आपने जो सीआर ये वाटर मॉलिक्यूल जो है वो ऐसे अपोजिट में और ये OX ऑक्सैलेट हुआ माइनस अब लास्ट पॉइंट कि जो कोऑर्डिनेशन नंबर 6 रहता है ना उसमें ऐसा कॉम्प्लेक्स है MA6 यानी कैसा हो गया होमोलिप्टिक 6 के 6 लिगैंड 6 में या MA5B ये जो है ना ये ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म नहीं दिखाते हैं आज के जो डिस्कशन है वो यहां पे मैं रोकता हूं और नेक्स्ट लेक्चर में एक और बहुत अच्छा पॉइंट है ऑक्टा स्टीरियो आइसोमर में ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म वो लेक्चर नंबर 9 है